Okay, so hello and good afternoon to one and all. Am I audible clearly? Thank you. So, dear students, in the morning we have started the third unit, that is unit number 3, the structure of the process. Okay, or rather, it is the structure of the processes. Many processes are there. So, the title of the unit is the structure of the processes. Okay. So we are in the article, the state of the process. Okay, process, states, and its transition. So these are the 9 states of the processes that in the morning we have learned. Okay, very quick review. Quickly we can review. First one is the executing in the user mode. Second one, executing in the kernel mode. Ready to run, sleeping in memory, ready to run but in swap space, sleeping in swap space, preempted. Okay, preempted means the process is returning from the kernel to user mode, but the kernel preempts it and does the context switch to schedule the other process. Okay, very similar to the state number 3. Then we have seen the number 8, newly created process, that is not ready run nor sleeping. This is a state, start state for all processes except process 0. And then the last state of the process is the process executed the exit system call, and that process is in zombie state. Okay, so we know what is mean by zombie state. So whenever the process execute the exit system call, the process enters into zombie state. Okay, and what happened in the zombie state? The process no longer exists, but it leaves a record containing the exit code and some timing statistic for its parent process. And zombie state is the final state of the process. So all these things of the processes, okay, state of the process. So a complete state of the process that I have revised, okay, for you in the morning. We have seen these things, okay, and then after that, we have seen the state transition diagram, means this diagram. Okay, so this is actually the state transition diagram. Okay, this diagram is very important as far as your examination is concerned, the process state transition diagram. Okay, so this is the figure of the state transition. You know that what is meant by state and what are the states available, what are the state of the states available for the processes. Okay, 9 states are there. So this complete process state transition diagram is shown currently. Now that is on your screen also. Okay, now see, consider a typical process as it moves through the state transition model. Now what we will see, a typical process, how it moves from this state transition model. Okay, now from where to start? In the morning I told you that actual execution begins from which state, from where to begin the execution of the process? Can anybody tell me from where to start? Yes, Jaydeep is saying that it is from state number 8. Correct, absolutely right. Okay, because where you can notify the fork system call is used as an input to state number 8. Okay, so the process enter the state model in the created state when the parent process execute a fork system call. Okay, so that is a statement. Whenever the parent process execute the fork system call, then what happen? Then the process is created. Okay, that is shown in the state number 8.
नाउ योर प्रोसेस इज क्रिएटेड, आपकी प्रोसेस क्रिएट हो चुकी है, न्यू प्रोसेस इज क्रिएटेड, फोर्क सिस्टम कॉल्ड यूज करके आपने वो क्रिएट की। देन देर आर टू वे, फर्स्ट वे और द फर्स्ट ऑप्शन इज वेदर देर इज इनफ मेमोरी एंड सेकंड इज नॉट इनफ मेमोरी। ओके, यू कैन सी फ्रॉम स्टेट नंबर 8 देर आर टू एरोज, फर्स्ट वन इज देर इज इनफ मेमोरी एंड सेकंड देर इज नॉट इनफ मेमोरी। तो व्हाट इज दिस टू एरो, व्हाट इज द मीनिंग ऑफ दिस टू ऑप्शंस? नाउ सी डियर स्टूडेंट, इनफ मेमोरी का मतलब क्या है कि जब आप प्रोसेस क्रिएट करते हैं या फिर कोई भी नई प्रोसेस ऑपरेटिंग सिस्टम में क्रिएट हो जाती है तो उसे रन करने के लिए इनफ मेमोरी की आवश्यकता है। इट्स रिक्वायर्स अ मेमोरी फॉर इट्स एग्जीक्यूशन एंड नाउ द कर्नल विल चेक वेदर और द ऑपरेटिंग सिस्टम विल चेक वेदर देर इज इनफ मेमोरी अवेलेबल टू एग्जीक्यूट दैट प्रोसेस एंड अपोजिट टू दैट इफ देर इज नॉट इनफ मेमोरी अवेलेबल, जो नई प्रोसेस क्रिएट हो चुकी है उसे रन करने के लिए अगर इनफ मेमोरी अवेलेबल नहीं है तो हमें सेकंड डायरेक्शन से जाना पड़ेगा। ओके, तो मैं हमेशा, मतलब पिछली बार भी मैंने आपको कहा, बहुत बार भी कहा कि व्हाट हैपन द प्राइमरी मेमोरी इज लिमिटेड। ओके, प्राइमरी मेमोरी इज लिमिटेड, उसमें आपको सब प्रोग्राम रन करने हैं, जितने भी प्रोग्राम आप आपके कंप्यूटर पे या फिर सिस्टम पे, ऑपरेटिंग सिस्टम पे रन कर रहे हैं, दे आर मल्टीपल इन नंबर। ओके, सो द टोटल मेमोरी मे बी यूटिलाइज्ड फॉर एग्जीक्यूशन ऑफ द प्रोग्राम। ओके, तो हमेशा आपको, मतलब हमेशा मतलब कब, जब आपका कंप्यूटर सिस्टम आप परचेस करते हैं तो इनिशियली देर इज इनफ मेमोरी, यस और नो? प्राइमरी मेमोरी हमारी इनफ रहती है, वी आर हैविंग इनफ प्राइमरी मेमोरी, बट द टाइम वी इंस्टॉल द सॉफ्टवेयर, द टाइम वी यूज द एप्लीकेशन, ओके, वी एग्जीक्यूट नंबर ऑफ एप्लीकेशन हम आपके लैपटॉप पे आप रन करते हैं, तो जैसे जैसे आप एप्लीकेशन रन करेंगे, इंस्टॉल करेंगे, आपकी प्राइमरी मेमोरी कम हो जाती है, बट इट इज लिमिटेड। तो एक स्टेट ऐसी आती है कि जब नई प्रोसेस क्रिएट होती है तब उसे रन करने के लिए आपकी मेमोरी अवेलेबल नहीं रहती, दैट इज कॉल्ड एज सेकंड ऑप्शन, नॉट इनफ मेमोरी। ओके, ये शुरू में आपको एक्सपीरियंस नहीं होगा, बट जैसे आप एप्लीकेशन या सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करते हैं तो आपको ये एक्सपीरियंस हो जाएगा। यू कैन टेक द एग्जांपल ऑफ मोबाइल आल्सो, तो मोबाइल जब हम नया परचेस करते हैं तो शुरू में वो बहुत अच्छा चलता है, लेकिन बाद में जब आप उसके ऊपर एप्लीकेशन डाउनलोड करते हैं, इंस्टॉल करते हैं, बहुत सारे एप्लीकेशन हम हमारे मोबाइल पे इंस्टॉल करते हैं, ओके, तो वेन एवर वी इंस्टॉल द एप्लीकेशन हैपन, देन व्हाट हैपन, द मेमोरी बिकम मीन्स बिजी, मेमोरी इज बिजी इन यूजिंग द अदर एप्लीकेशन, तो दैट्स वाई वी प्रेफर और द ऑपरेटिंग सिस्टम प्रेफर द सेकंड ऑप्शन, नॉट इनफ मेमोरी। ओके, ओके, सी हियर, सो आई विल कंटिन्यू, द प्रोग्राम इज क्रिएटेड, प्रोसेस इज क्रिएटेड एंड देन सपोज देर इज नॉट इनफ मेमोरी अवेलेबल, तब क्या होगा, तब आप स्टेज नंबर 5 में जाएंगे। सो व्हाट इज द स्टेज नंबर 5, स्टेट नंबर 5, स्टेट नंबर 5 इज टेलिंग अबाउट रेडी टू रन कॉमा स्वैप्ड, तो
Swept. Okay, this option is important for us. Swept. तो प्रोसेस जो नई क्रिएट हुई है उसे एग्जीक्यूट करने के लिए आपके पास मेमोरी नहीं है, तो आप स्टेप नंबर 5 में जाएंगे. स्टेज नंबर 5 में जाकर आप स्वैपिंग करेंगे, स्वैप इन स्वैप आउट. ओके, तो आप स्वैप इन क्या करेंगे, आपको क्या करना है कि जैसे मैंने कहा कि आपकी जो प्राइमरी मेमोरी में बहुत सारे प्रोसेसेस रन हो रही है, एंड वन प्रोसेस इज द लीस्ट रिसेंटली यूज्ड, लीस्ट रिसेंटली यूज, जिसका काम बहुत देर से हुआ नहीं है, लीस्ट रिसेंटली यूज, दैट प्रोसेस इज स्वैप आउट एंड द रिक्वायर्ड प्रोसेस इज स्वैप इन. ओके, सो दिस फिनोमेना इज कॉल्ड एज स्वैपिंग, मेमोरी स्वैपिंग. ओके, द लीस्ट रिसेंटली यूज प्रोसेस इज स्वैप आउट एंड द रिक्वायर्ड प्रोसेस विल बी स्वैप इन, दैट इज कॉल्ड एज स्वैपिंग. ओके, तो 5 नंबर स्टेज से आप क्या करेंगे, स्वैप इन करेंगे, स्वैप आउट करेंगे, स्वैप इन करेंगे, स्वैप आउट करेंगे, ये कंटिन्यूस चल रहता है. दिस इज अ कंटिन्यूस एक्टिविटी, स्वैप इन एंड स्वैप आउट. ओके, तो सपोज एक बार ये एक्टिविटी हो गई आपकी इस प्रोसेस के लिए, न्यू प्रोसेस आपने जो क्रिएट की है उसके लिए आपने स्वैप इन किया, स्वैप आउट किया, आपने रिक्वायर्ड प्रोसेस को अंदर ले लिया. ओके, स्वैप आउट करेंगे पहले और उसके बाद रिक्वायर्ड प्रोसेस को स्वैप इन करेंगे, देन इट गोज टू स्टेट नंबर 3. स्टेट नंबर 3 में क्या लिखा है, फिर यहाँ पे दिया है रेडी टू रन इन द मेमोरी, नाउ दैट प्रोसेस इज हैविंग इनफ मेमोरी. ओके, आपके पास अभी मेमोरी मिल चुकी है. कैसे मिली आपको मेमोरी, आपने क्या किया कि लिस्ट रिसेंटली यूज्ड में द लिस्ट रिसेंटली यूज्ड प्रोसेस है उसे स्वैप आउट किया, उसे स्वैप आउट किया, और जो रिक्वायर्ड प्रोसेस है उसे स्वैप इन किया. तो स्वैप इन करने के बाद आप स्टेप नंबर 3 में आ चुके हैं. स्टेप नंबर 3 में क्या होगा आपका, रेडी टू रन इन द मेमोरी, नाउ द मेमोरी इज अवेलेबल. ओके, नाउ तो अभी स्टेप नंबर 5 में, सॉरी स्टेप नंबर 3 में, हम स्टेप नंबर 3 से यहाँ पे आप देख सकते हैं रीशेड्यूल द प्रोसेस, रीशेड्यूल द प्रोसेस एंड इट गोज टू कर्नल रनिंग प्रोसेस. नाउ नाउ द प्रोसेस इज रेडी टू रन इन द मेमोरी, आपको अभी मेमोरी मिल चुकी है, सो दैट इज रेडी टू रन. तो नेक्स्ट स्टेप क्या आएगी, उसको शेड्यूल करना है, शेड्यूल द प्रोसेस फॉर एग्जीक्यूशन. कौन करेगा, कर्नल करेगा ना, कर्नल विल शेड्यूल दैट प्रोसेस फॉर एग्जीक्यूशन, so that goes into the kernel running state, kernel running state. So whenever the process is in kernel running state, that means now the process is in the execution, process execute हो रही है, तो उस दौरान क्या होगा, उस दौरान अगर आप interrupt execute कर रहे हैं तो आपको interrupt service routine execute करनी पड़ेगी, आपको मतलब operating system को. okay, see here 2 नंबर के स्टेज में हम है और आपकी प्रोसेस यहाँ पे कर्नल रन कर रहा है, लेकिन सडनली द इंटरप्ट ऑकर, इंटरप्ट ऑकर होने के बाद क्या होगा कि इंटरप्ट सर्विस रूटीन विल बी एग्जीक्यूटेड एंड द प्रोसेस रिमेन्स इन द सेम स्टेट. ओके, उसके बाद भी अगर आपने देखा कि प्रोसेस सडनली उसका एग्जीक्यूशन करके यूजर रनिंग स्टेट में भी जा सकती है. ओके, देयर यू कैन ऑब्जर्व द एरो इज शोन फ्रॉम कर्नल रनिंग टू द यूजर रनिंग. ओके, सो मतलब फ्रॉम कर्नल टू यूजर लेवल इज पॉसिबल. ओके, एट एनी टाइम कर्नल कैन मूव फ्रॉम यूजर कर्नल लेवल प्रोसेस टू द यूजर लेवल प्रोसेस. सो माई क्वेश्चन इज दैट वाई गो टू द यूजर लेवल यूजर रनिंग प्रोसेस, वाई कर्नल कैन स्विच फ्रॉम कर्नल लेवल स्टेट to user level state. Can anybody answer? What is available at user level? What is available at user level? Here, now user running stage or step or what you can call the state. Okay, state. This whenever I am using the word state, stage, or step,
इज वन एंड सेम, ओके। उसे आपको स्टेट कहना है, लेकिन डिस्कशन करते समय आप उसे स्टेज भी कह सकते हैं, स्टेज। तो इट इज वन स्टेज, इट इज वन स्टेप, स्टेप भी कह सकते हैं, ओके। सो कर्नल रनिंग स्टेट में अगर प्रोसेस है तो वो यूजर रनिंग स्टेट में भी जा सकती है। क्यों जा सकती है? बिकॉज एज अ रनिंग स्टेट यूजर लेवल डेटा एंड इंस्ट्रक्शन इज एग्जीक्यूटेड। नाउ सपोज द एग्जीक्यूशन करते समय अगर कुछ इनपुट चाहिए आपको, यूजर से आपको कुछ इनपुट चाहिए, कमांड लाइन आर्गुमेंट्स के द्वारा आपको कुछ इनपुट चाहिए, देन एट दैट टाइम यू कैन गो टू द यूजर लेवल। सो दैट्स व्हाई द एरो इज शोन देयर, द प्रोसेस रिटर्न और कैन गो टू द यूजर लेवल स्टेट एट एनी स्टेट। वहां से अगर आप वापस दे सकते कि वापस वो कर्नल रनिंग स्टेट में कब आएंगी, यूजर रनिंग स्टेट से वो कर्नल रनिंग स्टेट में कब आएगी, जब सिस्टम कॉल्ड या इंटरप्ट ऑकर होगा तब वो वापस कर्नल रनिंग स्टेट में आएंगी। ओके, नाउ अभी हम कर्नल रनिंग स्टेट में भी है, उसी उसी स्टेज में हम देख रहे हैं कि सडनली एग्जिट सिस्टम कॉल्ड आकर ऑकर हो गया। एग्जिट एग्जिट सिस्टम कॉल अगर एग्जीक्यूट हो गया तो क्या होगा, प्रोसेस खत्म हो जाएगी, प्रोसेस कैन बी टर्मिनेटेड एंड इट गोज इनटू द 9 नंबर स्टेप और स्टेट। तो व्हाट इज दैट 9 नंबर स्टेट? 9 नंबर स्टेट इज ज़ोंबी स्टेट। तो यहाँ पे अगर एक बार प्रोसेस आ गई तो वापस वो रन नहीं हो सकती, दैट इज द फाइनल स्टेट ऑफ द प्रोसेस। बिकॉज आप क्या कर रहे हैं कि एग्जिट सिस्टम कॉल्ड यूज करके प्रोसेस को टर्मिनेट कर रहे हैं। सो प्रोसेस विल गो इन टू द एग्जिट, सॉरी, प्रोसेस कैन गो इन टू द ज़ोंबी स्टेट वेन एवर द एग्जिट सिस्टम कॉल्ड ऑकर। नाउ काइंडली अंडरलाइन दिस, बिकॉज व्हाट हैपन, दिस इज अ वेरी जनरल एंड अ कॉमन क्वेश्चन रिलेटेड टू द ऑपरेटिंग सिस्टम इन योर इंटरव्यू और एनी जनरल डिस्कशन, एप्टीट्यूड एग्जामिनेशन और इन इवन इन योर गेट एग्जामिनेशन और इवन आई कैन टेल यू दैट इन मेनी इंटरव्यू दिस क्वेश्चन इज आस्क दैट व्हाट इज अ ज़ोंबी स्टेट, व्हाट इज अ ज़ोंबी स्टेट। ओके, दिस इज जनरल, दिस एनी बडी कैन आस्क यू द ज़ोंबी स्टेट। तो ज़ोंबी स्टेट इज द स्टेट वेयर द प्रोसेस कैन एंटर व्हेन इट एग्जीक्यूट द एग्जिट सिस्टम कॉल्ड एंड दैट इज द लास्ट स्टेट ऑफ द प्रोसेस। ओके, तो और एक चीज यहाँ पे हो सकती है, क्या होती है वहां पे ज़ोंबी स्टेट के बाद, ज़ोंबी स्टेट वंस द प्रोसेस एंटर्स इन टू ज़ोंबी स्टेट देन इट विल नॉट क्रिएट द चाइल्ड प्रोसेस। ओके, एक बार आपको ये भी अंडरलाइन करनी है कि द न्यू चाइल्ड प्रोसेस विल नॉट बी क्रिएटेड। आपको मालूम है कि पेरेंट कैन क्रिएट द चाइल्ड एंड चाइल्ड कैन क्रिएट द अनदर चाइल्ड। ओके, सो द थर्ड चाइल्ड कैन क्रिएट द फोर्थ चाइल्ड एंड लाइक दिस द प्रोसेस कंटिन्यूज। इसी तरीके से प्रोसेस का एग्जीक्यूशन होता है कि एक प्रोसेस दूसरी को क्रिएट करती है, दूसरी प्रोसेस नेक्स्ट प्रोसेस को करती है, नेक्स्ट प्रोसेस विल क्रिएट द वन मोर नेक्स्ट प्रोसेस एंड दिस इज कंटिन्यूड। लेकिन जब भी प्रोसेस एग्जिट सिस्टम कॉल्ड एग्जीक्यूट करता है तो उसके बाद चाइल्ड प्रोसेस क्रिएट नहीं होती, बिकॉज दैट इज द लास्ट स्टेट ऑफ द प्रोसेस। ओके, जब प्रोसेस ज़ोंबी स्टेट में जाती है तो वहां पे क्या रहता है, फिर वहां पे कुछ टाइमिंग स्टैटिस्टिक रहता है कि व्हेन द प्रोसेस इज एग्जीक्यूटेड, व्हेन द प्रोसेस कंप्लीट द एग्जीक्यूशन, ओके, व्हेन द प्रोसेस एग्जीक्यूट द एग्जिट सिस्टम कॉल्ड। ये सिर्फ ये सब टाइमिंग स्टैटिस्टिक और एक रिटर्न कोड रहता है, उसे कहते हैं एग्जीक्यूशन कोड, एग्जिट कोड रहता है, एग्जिट कोड। दैट एग्जिट कोड एंड द टाइमिंग स्टैटिस्टिक, दिस टू इंफॉर्मेशन विल बी सेव्ड फॉर द दैट लास्ट प्रोसेस, दैट ज़ोंबी प्रोसेस। ओके, तो वो एरर कोड, नॉट नॉट एरर कोड, दैट इज कॉल्ड एज एग्जिट कोड, एग्जिट कोड एंड द टाइमिंग स्टैटिस्टिक दैट विल बी यूज्ड बाय पेरेंट प्रोसेस, दैट विल बी यूज्ड बाय द पेरेंट प्रोसेस टू नो व्हेन द चाइल्ड कंप्लीटेड इट एग्जीक्यूशन एंड हाउ द चाइल्ड इज टर्मिनेटेड, हाउ द चाइल्ड इज कंप्लीट इट एग्जीक्यूशन। ऑल दिस इंफॉर्मेशन इज नथिंग बट द एग्जिट कोड एंड द टाइमिंग स्टैटिस्टिक दैट इज गिवन टू द पेरेंट, दैट इज गिवन टू द पेरेंट। सो दैट इज द लास्ट स्टेप, 9th स्टेप ऑफ द दिस ट्रांजिशन डायग्राम। ओके, इन बिटवीन यू कैन सी, अगर आप कर्नल रनिंग स्टेज पे है तो
कर्नल रनिंग स्टेज पे तो आप स्लिप सिस्टम कॉल यूज कर सकते हैं, जैसे हमने सेकंड यूनिट में देखा था। स्लिप सिस्टम कॉल क्या है, एनी टाइम एग्जीक्यूटेड, एंड स्लिप हो गया तो फिर वो क्या हो जाएगा कि आपको कॉन्टेक्ट स्विच, ओके, परमिसेबल, एंड कॉन्टेक्ट स्विच आप कर सकते हैं। आप मतलब कर्नल कैन डू द कॉन्टेक्ट स्विच। कॉन्टेक्ट स्विच क्यों करेगा वो, क्योंकि जो प्रोसेस करंटली एग्जीक्यूट हो रही है वो अभी स्लिप मोड में चली गई है, एंड कर्नल कैन रन अनदर प्रोसेस, न्यू प्रोसेस, दैट इज कॉल्ड एज कॉन्टेक्ट स्विच। वो एक प्रोसेस को सस्पेंड करके दूसरे प्रोसेस के ऊपर काम करेगा, दैट इज कॉल्ड एज कॉन्टेक्ट स्विच। तो आप वो सब कुछ करने के लिए स्लिप सिस्टम कॉल एग्जीक्यूट करना पड़ेगा, तब प्रोसेस स्लिप मोड में जाएंगी एंड कर्नल कैन गो टू दिस स्टेप, स्टेप नंबर 4, दैट इज द कॉन्टेक्ट स्विच परमिसेबल। तो कॉन्टेक्ट स्विच परमिसेबल के बाद भी क्या होगा, वेकअप सिस्टम कॉल एग्जीक्यूट होगा। वेकअप इज सिस्टम कॉल, वेकअप होने के बाद क्या होगा, जो प्रोसेस आपने सस्पेंड की है वो वापस रिस्टार्ट हो जाएंगी और आपको स्टेप नंबर 3 में आना पड़ेगा, मतलब कर्नल को स्टेप नंबर 3 में आने पड़ेगा, जहां पे क्या होगा कि जो सस्पेंड की हुई प्रोसेस है, द सस्पेंडेड प्रोसेस कैन अगेन रेडी टू रन इन द मेमोरी। तो उसे मेमोरी में आना पड़ेगा एंड दैट कैन बी रेडी टू रन। तो वो रेडी टू रन है तो उसे क्या करना पड़ेगा, एरो देखो, एरो देखकर आपको समझ में आएगा, उसे रीशेड्यूल करना पड़ेगा, रीशेड्यूल बाय द कर्नल। तो उसे रीशेड्यूल करने के बाद दैट प्रोसेस कैन कंटिन्यू इट्स एग्जीक्यूशन। तो ये 2 से 4 तक होगा, 4 से 3 तक आ चुके हैं हम, 3 से वापस हम 2 तक आ चुके। लेकिन अगर आपकी प्रोसेस सस्पेंडेड मोड में है, सस्पेंडेड मोड, तो कॉन्टेक्ट स्विच करना पड़ेगा, कॉन्टेक्ट स्विच इज परमिसेबल टू एग्जीक्यूट द अदर प्रोसेस, ओके। तो वो कॉन्टेक्ट स्विच कैसे होगा, कॉन्टेक्ट स्विच करने के लिए आपको स्वैप आउट करना पड़ेगा। आपको क्या करना पड़ेगा, जो सस्पेंडेड प्रोसेस है उसे स्वैप आउट करना पड़ेगा, तब आप क्या करेंगे कि न्यू प्रोसेस अंदर लेंगे, उसे स्वैप इन करेंगे, उसे एग्जीक्यूट करेंगे, एंड दैट इज कॉल्ड एज स्वैप्ड, ओके। सी यू कैन सी इन द 6th नंबर स्टेप, दैट इज कॉल्ड एज स्वैप्ड। तो स्वैप्ड होने के बाद भी आपको क्या करना है कि आपने जो न्यू प्रोसेस एग्जीक्यूट की तो वापस पुरानी प्रोसेस एग्जीक्यूट करनी पड़ेगी, तो आपको क्या करना पड़ेगा, वेकअप करना पड़ेगा। वेकअप के बाद आपको रेडी टू रन आएगी, रेडी टू रन के बाद वो 3 नंबर में जाएगी, 3 नंबर से 2 नंबर में, 2 नंबर से एग्जीक्यूट हो जाएगी, ओके। तो दैट इज अ ओवरऑल डिस्क्रिप्शन ऑफ दिस प्रोसेस स्टेट एंड ट्रांजिशन डायग्राम, ओके, प्रोसेस स्टेट एंड ट्रांजिशन डायग्राम। इफ यू आर हैविंग एनी डाउट, ओके, इफ यू आर हैविंग एनी डाउट और क्वेश्चन रिलेटेड टू दिस फिगर, यू कैन आस्क मी राइट नाउ और यू कैन ऑल्सो सेंड योर मैसेज इन चैट, सो कैन वी कैन डिस्कस ऑन दैट, ओके। एनी डाउट और एनी क्वेश्चन, ओके, एनी थिंग यू वॉन्ट टू आस्क। यस, एनी क्वेश्चन रिलेटेड टू द अंडरस्टैंडिंग ऑफ दिस स्टेट ट्रांजिशन डायग्राम। इफ यू आर हैविंग एनी क्वेश्चन, डाउट्स और प्रॉब्लम टू अंडरस्टैंड दिस थिंग, यू कैन आस्क मी राइट नाउ, ओके। ऑब्जर्व द फिगर केयरफुली, ओके, वी विल गिव अगेन, आई विल गिव द 2 मिनट्स फॉर इट्स ऑब्जर्वेशन। Everybody observe the figure carefully because surely there will be a question on unit number 3, explain the process state transition, okay. So aapko for 8 mark or for 6 mark the question is there, then aapko ye figure draw karni padegi, okay. Observe the figure carefully and if you are having any doubt you can ask me right now, okay. Is there any doubt or any problem? कुछ अगर आपको प्रॉब्लम आ रहा है तो आप चैट बॉक्स में आपका प्रॉब्लम लिख सकते हैं, ओके। और यू कैन अनम्यूट योर माइक एंड यू कैन आस्क द क्वेश्चन।
No question. Okay, so this thing is clear to everybody. Is this diagram and Prathamesh is asking about, sir, please explain about the swapping. Yes. Please explain about the swapping. Please explain about the swapping. Okay, so good question. Yeah. स्वैपिंग के बारे में अभी मैंने डिस्कस किया था, लेकिन वंस अगेन आई विल डिस्कस इट. स्वैपिंग मीन्स व्हाट? तो स्वैपिंग बेसिकली अ वेरी इंपॉर्टेंट फिनोमेना ऑफ ऑपरेटिंग सिस्टम. ओके, उसे एक चीज तो आपको याद रखनी है कि दिस इज अ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट प्रोसीजर और दिस इज अ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट फिनोमेना ऑफ द ऑपरेटिंग सिस्टम. अभी क्या होता है, व्हाट इज मीन बाय स्वैपिंग? तो और एक चीज आपको कंसिडर करनी है, मेमोरी. प्राइमरी मेमोरी इज देयर. ओके, तो प्राइमरी मेमोरी इज लिमिटेड. ओके, प्राइमरी मेमोरी की साइज कितनी रहती है? 4 GB, 8 GB. ओके, यू कैन सी 16 GB. ज्यादा से ज्यादा वो क्या 16 GB तक आपकी मेमोरी रहती है. 8 GB इज द कॉमन नाउअडेज. ओके, 8 GB रैम. लेकिन अगर आपने देखा कि आप जो एप्लीकेशन यूज करते हैं, द एप्लीकेशन इज हैविंग अ बिग साइज एंड देर आर नंबर ऑफ एप्लीकेशन, नंबर ऑफ प्रोग्राम. आप जो सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करते हैं, ओके, आप जो सॉफ्टवेयर, अभी अगर आपने देखा एक सॉफ्टवेयर आपका इमेज प्रोसेसिंग से रिलेटेड है, दैट इज योर very the name is in front of my eyes, but I forgot the name. Could not able to recall that name. Okay, so the software, they are means more than 2 GB, 3 GB ke bhi software rehte hai. Okay, 3 GB, it requires 3 GB RAM to execute that software. So is tarike se from preempted, Prathamesh is asking something. Asking back to that question from preempted, as it is same as ready to use, can't we reschedule the process as from ready to use it directly reschedule? Okay, see Prathamesh, first of all I will clear your first doubt, that is what is mean by swapping, and then we will go to the next question. So I was telling to you that the primary memory is limited. बहुत सारे सॉफ्टवेयर और एप्लीकेशन जिसे हम प्रोग्राम कहते हैं और जब वो एग्जीक्यूशन में रहता है तो उसे प्रोसेस कहते हैं, दे आर कंटिन्यूसली एग्जीक्यूटिंग इन द प्राइमरी मेमरी. देन व्हाट हैपन, प्राइमरी मेमरी कितनी साइज लिमिटेड है, तो आपको नया प्रोग्राम या नया एप्लीकेशन रन करने के लिए कभी कभी आपकी जो प्राइमरी मेमोरी है वो सफिशिएंट नहीं रहती. दैट इज कॉल्ड एज नॉट इनफ मेमोरी अवेलेबल फॉर एग्जीक्यूशन ऑफ द रिक्वायर्ड प्रोसेस. देन ऑपरेटिंग सिस्टम, व्हाट द ऑपरेटिंग सिस्टम विल डू, ऑपरेटिंग सिस्टम विल स्वैप आउट का मतलब क्या है कि इट विल रिमूव द वन प्रोसेस फ्रॉम द प्राइमरी मेमोरी. उसे कहते हैं स्वैप आउट. तो वो कौन सी प्रोसेस को स्वैप आउट करेगा? विच प्रोसेस विल बी स्वैप आउट? बिकॉज इन प्राइमरी मेमोरी देर आर नंबर ऑफ प्रोसेसेस. द लिस्ट रिसेंटली यूज्ड प्रोसेस जिसका यूज बहुत देर से हुआ नहीं है, द प्रोसेस विच इज नॉट यूज फ्रॉम लॉन्ग ड्यूरेशन, that process is called as least recently used process. That process will be selected for swap out. वो primary memory से बाहर की जाएगी. तो बाहर की जाएगी मतलब कहाँ पे जाएगी वो process? उसे primary memory से निकालकर secondary memory में store करते हैं. Okay? Primary memory से निकालकर secondary memory में कुछ देर तक के लिए उसे secondary memory में store करते हैं. और स्वैप इन करते हैं. स्वैप इन किसको करते हैं? स्वैप इन मतलब जो रिक्वायर्ड प्रोसेस आपको एग्जीक्यूट करनी थी पहले, उसे अंदर लिया जाता है. दैट इज कॉल्ड एज स्वैप इन फिनोमेना.
So continuously the swap out and swap in, swap out, swap in. This process will be continued and that is called as swapping. Okay. So at this point, this thing is clear to you, Prathamesh. What is meant by swapping? Is this thing is clear to you? Prathamesh, are you there? Clear. Okay. That is the swap in and swap out. So उसे ऑपरेटिंग सिस्टम में डिमांड पेजिंग भी कहते हैं. डिमांड पेजिंग अभी वो अलग अलग पार्ट है. डिमांड पेजिंग मतलब पार्ट मतलब ये प्रोसेस सेम है लेकिन नेमिंग कन्वेंशन अलग अलग यूज करते हैं. डिमांड पेजिंग कहते हैं. वर्चुअल मेमोरी, हाउ द वर्चुअल मेमोरी इज क्रिएटेड. वर्चुअल मेमोरी इसी तरीके से क्रिएट होती है. ये जो स्वैप इन और स्वैप आउट आप करते हैं, द प्रोसेस ऑफ स्वैप इन एंड स्वैप आउट क्रिएट द वर्चुअल मेमोरी. ओके, सो दिस थिंग यू कीप इन योर माइंड. ये जो स्वैपिंग करते हैं आप, मतलब ऑपरेटिंग सिस्टम स्वैप आउट द लिस्ट रिसेंटली यूज प्रोसेस एंड स्वैप इन द रिक्वायर्ड प्रोसेस, ये जो फिनोमेना और ये जो कंटिन्यूस प्रोसीजर एग्जीक्यूट होती है उसे कहते हैं वर्चुअल मेमोरी. इस तरीके से वर्चुअल मेमोरी क्रिएट होती है आपके ऑपरेटिंग सिस्टम में. दैट इज ऑल्सो कॉल्ड एज इमेजिनरी मेमोरी. वर्चुअल मेमोरी और इमेजिनरी मेमोरी. ओके, so many things are there. What I will do, I will write some things in your chat box. See, first thing I will write the primary memory, not enough for process. So read in the chat box. Primary memory is not enough for process execution. Okay, then operating system swap out the least recently used process from primary memory to secondary memory. रीड द चैट बॉक्स. फर्स्ट स्टेप अगर आपकी हो गई एग्जीक्यूट तो सेकंड स्टेप आपको द ऑपरेटिंग सिस्टम स्वैप आउट द लिस्ट रिसेंटली यूज प्रोसेस फ्रॉम प्राइमरी मेमोरी टू सेकेंडरी मेमोरी एंड ऑपरेटिंग सिस्टम स्वैप इन द रिक्वायर्ड प्रोसेस इनटू प्राइमरी मेमोरी for read the chat box. I'm writing the steps of swapping and swap out. Okay. An operating system swap in the required process into the primary memory for its execution. This phenomenon, okay, is called as wrapping. All that wrapping. Okay. So virtual memory is created as a result of wrapping. मेमोरी इज क्रिएटेड एज अ रिजल्ट ऑफ स्वैपिंग. बिकॉज जो प्राइमरी मेमोरी आपके पास 8 GB की है तो अभी वर्चुअल ये स्वैपिंग और स्वैप आउट करके आपके पास कितनी मेमोरी अवेलेबल हो गई. हाउ मच मेमोरी इज नाउ अवेलेबल टू यू. तो आपकी जो हार्ड डिस्क कैपेसिटी है दैट मच मेमोरी इज नाउ अवेलेबल फॉर योर एग्जीक्यूशन. सो दैट वर्चुअल मेमोरी इज क्रिएटेड एज अ रिजल्ट ऑफ दिस एंड that virtual memory is imaginary memory.
is a imaginary. Imaginary memory. So this is a trapping. This is also called as. It is also called as demand paging. Demand paging. So आप लोग पढ़ रहे हैं. Everybody is reading the chat box. मैंने कुछ यहाँ पे मैसेज लिखे. Okay. That you read in your chat box and try to understand what is mean by virtual memory, what is mean by imaginary memory, what is mean by swapping, and what is mean by demand paging. Okay, so I think now swapping is clear to everybody. So now we will go to the second question of the Prathamesh that earlier he is asking about. From preempted, as it is same as ready to use, okay, can't we reschedule the process? Okay, as from ready to use it is directly rescheduled. Okay, so see, that is absolutely true. From preempted we means it is ready to run. Your second part is absolutely right. Preempted is very similar to ready to run state. तो तुम्हारा सवाल ये है कि हम उसे directly reschedule क्यों नहीं कर रहे? Okay? That you are asking. Why we cannot reschedule it? Okay? See now. What is that step number 7? Okay? So a process goes into the preempted state. Okay, now you listen my sentence carefully. The process which enters into stage number 7, कहाँ से enter करेगा वो? वो stage number 2 से enter करेगा. अभी 2 से 7 तक मतलब preempted state में जाने के लिए कौन सी process को ready करना पड़ेगा? Which process will there who can enter into preempted state? The process which is returning from kernel to user. एक चीज प्रथमेश यहाँ पे देखो, ध्यान से देखो फिगर. फिगर में क्या दिया है? The process which is returning from kernel to user mode, that process goes into preempted state. Okay, the process is returning from kernel to user mode, but in between that kernel preempts it. So user mode ko jaane se pehle kernel mode kya karega? Kernel use preempt karega, preempt the process. Kyun preempt karega? Preempt the process and does the context switch to reschedule the another process. Kernel perform the context switch to reschedule the other process. Okay, and this is the actual distinction between the step number 7 and step number 3. Step number 3 mein kya ho raha hai ki aap new process create karte hain. New process mein agar aapki enough memory available hai to aap usko ready to run mein late hain. Ready to run se use schedule karte hain. Okay, kernel use schedule karega, kernel use execute karega. Lekin kernel में जो प्रोसेस रन हो रही है उसे अगर यूजर रनिंग स्टेट में आपको रिटर्न करना है तो कर्नल क्या करेगा? उस प्रोसेस को प्रिंट करेगा, प्रिंट करेगा, डायरेक्टली उसे रिटर्न नहीं करेगा. कर्नल विल प्रिंट द प्रोसेस एंड परफॉर्म द कॉन्टेक्ट स्विच टू एग्जीक्यूट द अदर प्रोसेस. ओके, दैट इज द डिस्टिंक्शन बिटवीन द प्रीएम्प्टेड एंड रेडी टू रन स्टेट. ओके, क्लियर द डिफरेंस? Clear the reference, Prathamesh? Or any problem is there? What is the problem? What is the difference between preempted and ready to run? Hum directly use reschedule nahi kar sakte. We cannot directly reschedule it because reschedule, you are asking that can't we reschedule the process? Okay, preempted ko reschedule aapko karna padega. Kab karna padega? Jab aapko us process ko execute karna hai. Execute
किसके पहले करना है? यूजर को भेजने से पहले अगर एग्जीक्यूट करना है तब उसे आप रिशेड्यूल कर सकते हैं, नहीं तो आपको 7 नंबर स्टेज से डायरेक्टली प्रोसेस 1 नंबर को भेजनी है। लेकिन प्रीएम्प्टेड करता है, प्रीएम्प्टेड मतलब इंस्टेड ऑफ डायरेक्टली सेंडिंग दैट प्रोसेस टू द यूजर, कर्नल प्रिंट इट सो दैट इट कैन परफॉर्म द कॉन्टैक्ट स्विच एंड रीशेड्यूल द प्रोसेस। ओके, सो दैट इज द प्रीएम्प्शन। ओके, आई होप दैट योर डाउट इज क्लियर। एनी अदर क्वेश्चन? एनी अदर क्वेश्चन? ओके, सी द फिगर क्लियरली। इफ यू आर हैविंग एनी प्रॉब्लम और डाउट यू कैन आस्क मी, बिकॉज दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट पार्ट ऑफ दिस यूनिट नंबर 3 एंड श्योरली देयर विल बी अ क्वेश्चन ऑन दिस आर्टिकल। आपको क्या करना है, ऑल यू नीड टू रिमेंबर द स्टेजेस। आपने अगर ये फिगर को अच्छी तरह से देखा तो देर आर 9 स्टेजेस दैट आर कॉल्ड एज 9 स्टेट एंड 9 स्टेट्स आर देर। तो आपको उसको ड्रॉ करना है अच्छे अच्छे अच्छी तरह से, मतलब एक एक करके 8 नंबर से चालू करने करने का है। आपको एक्सप्लेनेशन कहाँ से चालू होगा? एक्सप्लेनेशन आपका चालू होगा 8 नंबर से। 8 से आपको न्यू प्रोसेस क्रिएट करनी है, उसे एग्जीक्यूट करना है, उसे स्लिप करना है, उसे वेकअप करना है, उसे शेड्यूल करना है। शेड्यूल करने के बाद वो इंटरप्ट कॉल कर सकता है, वो यूजर को रिटर्न हो सकता है, यूजर से वापस सिस्टम कॉल करके आप वापस अंदर आ सकते हैं, उसे प्रिंट करना है, उसे एग्जीक्यूट एग्जिट करना है, ज़ॉम्बी स्टेट में जाना है। तो लाइक दिस दिस इज कॉल्ड एज द एक्चुअल स्टेट ट्रांजिशन। हाउ द प्रोसेस चेंज फ्रॉम वन स्टेट टू अनदर स्टेट दैट इज कॉल्ड एज स्टेट ट्रांजिशन। ओके, सो आई होप दैट नाउ दिस फिगर इज वेरी क्लियर टू एवरीबडी। एंड इफ एनी टाइम यू आर हैविंग एनी डाउट और एनी प्रॉब्लम टू अंडरस्टैंड द एक्चुअल ट्रांजिशन टू प्लेस फ्रॉम वन स्टेट टू अनदर स्टेट, यू कैन आस्क मी एट ए टाइम, रादर यू कैन सेंड द मैसेज to me on WhatsApp, okay? Or in offline classes, you can also come to my cabin at any time, okay? So now I will move towards next point. So now, dear students, see clear carefully. Uska explanation, okay? The explanation about this state transition is very clearly given in the theoretically very clearly given in the text below. ओके, एवरीथिंग इज एक्सप्लेन्ड हियर। जो कुछ हमने पढ़ा, जो कुछ मैंने आपको एक्सप्लेन किया, दैट ऑल एक्सप्लेनेशन इज थ्योरेटिकली अवेलेबल इमीडिएटली आफ्टर दिस फिगर। ओके, यू कैन रीड इट लेटर ऑन। ओके, नाउ इन द सेम टॉपिक देर आर टू वेरी इंपॉर्टेंट सब आर्टिकल। वट आर दैट? यू कैन सी टू कर्नल डेटा स्ट्रक्चर डिस्क्राइब द स्टेट ऑफ द प्रोसेस। ओके, दिस लाइन इज वेरी इंपॉर्टेंट टू अंडरस्टैंड द नेक्स्ट टॉपिक। द टू कर्नल डेटा स्ट्रक्चर डिस्क्राइब द स्टेट ऑफ द प्रोसेस। सो वॉट आर दिस टू kernel data structure? So in the next line you can read, this data structure are, first one is the process table entry and the U area table. So aapko yaad rahega, aapko ya matlab unit number 2 mein humne padha hai kernel data structure, kernel data structure for process. So there are process table and U area table. Okay, so two kernel data structure describe the state of the process. The first one is the process table entry and second one is the U area. Okay, now see, the process table contains the information that should be accessible to the kernel. Okay, process table mein jo kuch information hai that should be accessible to kernel. And U area mein kya hai? The U area contain the information
that should be accessible to the process when it is running. Okay, here the distinction between the process table and the U area table. U area contain the information that is accessible to the process only when it is running. Okay, and process table mein kya hai? Process table contain the information that is accessible to the kernel, and U area contain the information that is accessible to the process only when it is running. Okay, clear difference between a process table and U area table. Now kernel allocate the space for U area only when creating the process. Kernel allocate the space for U area only when it create the process. It does not need U area for process table entry that do not have processes. Okay, only for creating a process. Kernel allocate the space for U area only when creating a process. Does not need U area for process table entries that do not have processes. For example, the process table entries that contain the information about the kernel context do not have processes. Okay, so two important data structures are here. First one is the process table and second one is the U area table. So now in the successive section, you can see what are the fields of the process table. What are the fields of this process table? Okay, what are the fields of this process table? So very first field is the state of the process. So just now we have seen what is the state of the process. Nine states are there. So the first field of the process table is the states table. Okay, and what it does, state table identifies the state of the process. It identifies the state of the process. Okay, second field of the process table is the process table entry contain the fields that allow the kernel to locate the process and its U area in the main memory or in secondary memory. Okay, so what is the second field? Second field that allows the kernel to locate the process and its U area in main memory or in secondary storage. Okay, iska explanation aage diya hai. This information is used to do the context switch to the process when the process moves from ready to run in memory to the kernel running state, from the state preempted to the state user running, or when swapping the process. It contains the field that gives the size of the process so that the kernel knows how much space to allocate for the processes. Okay, very clearly it is explained here what is a second field of the process table. Okay, see, read it clearly so that you can understand it right now. The process table entry contains the field that allows the kernel to locate the process and its U area in the main memory, okay, or in secondary memory. The kernel uses this information to do the context switch to the process when the process moves from ready to run state to run in memory to the state kernel running, or from state preempted to the state user running. In addition, it uses this information when swapping process to and from the main memory. Okay, the process table entry also contains the field that gives the process size so that kernel knows how much space to allocate for the process. Okay, this is the second field of the process table. Okay, so you just remember that. What is the second field? Second field, it contains or it allows the kernel to locate the process and its U area in the main memory or secondary memory. Or why it is required, the second field? Because this information is used for context switch. Okay, that is the second field. Now, third field of this process table, you can read several user identifiers. Okay, in the third field,
Several user identified like a UID or the PID, which specifies the relationship of the processes to each other. Okay, so in the third step, what it contains? It contains the user ID or the PID, UID or the PID, that specifies the relationship of the process to each other. These identifier fields are set up when the process enters the state created in fork system called. Okay, so in the second step, in the fourth step, third step, several UID and PIDs are mentioned that gives the relationship of the process to each other. Okay, then the fourth one, it contains the event descriptor when the process is sleeping. When the process goes to the sleeping mode, it contains the event descriptor. Event descriptor. So the next one is next field of the process table entry is scheduling the parameter. Scheduling parameter allows the kernel to determine the order in which the process moves to the state kernel running and user running. And the next one is the signal field enumerates the signal when a process to send signal sent to the process but not yet handled. The last field of the process table is various timers gives process execution time and kernel resource utilization. These are used for calculation of the process scheduling priority. One field is user set timer used to send an alarm signal to the process. Okay, so here we will stop because our time is finished. But see what we have seen in the second session. We have seen the diagram once again. This diagram we have seen, and again I explained to you all these things in detail. Similarly, we have seen the process table entry, and then similarly there is a U area table entry. So what the U area table entry contains, that are also given here. Okay, so that things again we will recall, and we can recap in the tomorrow's lecture. Now before I end the session, kindly give your attendance for this session. Okay, and I will call the roll number. You just give your attendance and immediately you leave the meeting after that. Okay, so roll number 82. Present, sir. 83. Present, sir. 84. Present, sir. 85. Present, sir. 86. Present, sir. 87. Present, sir. 88. Present, sir. 89. Present, sir. 90. Present, sir. 91. Present, sir. 92. Present, sir. 93. 94. Present, sir. 95. 95 is there. Present, sir. 96. Present, sir. 97. 97. 98. Present, sir. 99. Present, sir. 100. Present. 101. Present, sir. 102. 102. 103. Present. 104. Present. 105. 106. 107. Present. 108. Present, sir. 109. Present, sir. 110. 11. Present, sir. 12. Present. 13. 14. Present, sir. 15. Present, sir. 16.
17. Present. 17. 17, Avinash. Is there? 18. Karpe was there, no? It's Akash Karpe, 16. Avinash. Yes, sir. Avinash Karpe was there. And Avinash, this Avinash Kamanikar, he is not there, no? So 18, 19. Present, sir. 20. Present, sir. 21. Present, sir. 22. 23. Present, sir. 24. 25. 26. 27. Present, sir. 28. 29. 30. 31. 32. 33. 34. Present, sir. 35. 36. 37. 38. 39. Present. 40. Present. 41. 42. 42, 43, present, 44, present, sir, 45, present, sir, 46, present, sir, 47, 48, present, sir, 49, 50, present, sir, 51, 52, present, 50, sir, 52, present, 53, present, sir, 54, present, sir, 55, present, sir, 56, 57, 58, 158 is there. 158, Divya Nilak is there. 162, 163, present, sir. 176, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84. Anybody remain? 125. Hello. Hello. Yes, sir. Sir, 135, sir. Viraj, to the number, you leave the meeting. 125. Musmade Krishna. Are you there?
मैच चालू आहे.